हर सांस के साथ हम अपने लंग्स को जिंदगी देते हैं, लेकिन धूल, पोल्यूशन, स्मोकिंग से ये धीरे धीरे कमजोर होते जाते हैं। पोल्यूशन और टॉक्सिन्स लंग्स के अंदर जमा होकर ब्रीदिंग को मुश्किल बना देते हैं। पर गुड न्यूज ये है, लंग्स खुद को नेचुरली डिटॉक्स करने की शक्ति रखते हैं। गर्म पानी, स्टीम इनहेलेशन और हाइड्रेशन लंग्स से म्यूकस निकालने में मदद करते हैं। डीप ब्रीदिंग एक्सरसाइज लंग्स को ऑक्सीजन से भर देती है और अंदर जमा टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में हेल्प करती है। हरी सब्जियां, हल्दी, अदरक, लहसुन ये सब लंग्स को नेचुरली क्लीन रखते हैं। थोड़ा ध्यान, थोड़ा केयर और आपके लंग्स दोबारा बन सकते हैं स्ट्रॉन्ग और हेल्दी।